हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम पढ़ेंगे बर्ड्स नेम हिंदी एंड इंग्लिश में। तो ये है बच्चों मोर। मोर को इंग्लिश में कहते हैं पिकॉक। ये है बच्चों उल्लू। उल्लू को इंग्लिश में कहते हैं आउल। ये है बच्चों पेंगुइन। पेंगुइन को इंग्लिश में कहते हैं पेंगुइन। ये है बच्चों तोता। तोता को इंग्लिश में कहते हैं पैरेट। ये है बच्चों शुतुरमुर्ग। शुतुरमुर्ग को इंग्लिश में कहते हैं ऑस्ट्रिच। ये है बच्चों हमिंग बर्ड। हमिंग बर्ड को इंग्लिश में कहते हैं हमिंग बर्ड। ये है बच्चों किंगफिशर। किंगफिशर को इंग्लिश में कहते हैं किंगफिशर। ये है बच्चों वुडपीकर। वुडपीकर को इंग्लिश में कहते हैं वुडपीकर। ये है बच्चों गौरैया। गौरैया को इंग्लिश में कहते हैं स्पैरो। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल।